बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं माजिद अब्बासी एसोसिएट से। मेरे पास अभी एक प्लॉट है ब्लॉक एल में, जो कि बहुत अच्छा है आजकल के काम के हिसाब से, क्योंकि बकरीद है, सबको बकरे गाय के लिए जगह चाहिए रेंट पे 1 महीने 1.5 महीने 2 महीने के लिए। तो वो अवेलेबल है, मीठा पानी है, गेट लगा हुआ है, गनमैन है, मेन रोड से बिल्कुल करीब है, ब्लॉक एल में सुपर हॉट लोकेशन पे है। जिसको भी चाहिए वो मुझसे रब्ता कर सकता है। आपको जाना पहचाना माजिद।